नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बंसीलाल। आप देख रहे हो कुमावत के टेक्निक जुगाड़ चैनल। और गरीबों के लिए मैं ये टेक्निक जुगाड़ लेके आया हूँ क्योंकि गर्मी से बचने के लिए दोस्तों। तो आप देख सकते हो मैंने एक 5 लीटर का डब्बा ले लिया है और जो पेशेंट को बोतल चढ़ाते ग्लूकोज उसका एक पाइप है मेरे पास, वो मैं डॉक्टर से मांग के ले लिया है। तो वैसे आप भी लगा सकते हो। और इसके आगे का रबड़ है वो मैंने ये बोतल को 5 लीटर का डब्बा को होल करके मैंने एमसील से ये रबड़ फिट कर लिया ताकि इसमें से अभी कभी भी अपन पाइप को घुसा सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने पाइप को घुसा दिया है, इसमें से पानी बाहर निकला करेगा। और ऊपर होल करके रखा है दोस्तों, मैंने थोड़ा बड़ा किया मेरे दूसरे काम के लिए। आप इसको एक सुई लगा के छोटा सा होल कर देना ताकि हवा घुसती रहे, अंदर पानी निकलता रहे। तो आप देख सकते हो ये पाइप थोड़ा छोटा पड़ता है, इसकी वजह से मैंने थोड़ा इसको जॉइंट मार के बड़ा किया है और इससे कम ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं। और ये बीच में कोई मशीन वशीन नहीं है दोस्तों, ये एक टेंशन है ताकि मैंने जॉइंट मारा है इसको। मेरे पास घर पे ऐसे पड़ा था तो मैंने जॉइंट मार दिया है दोनों पाइप को जॉइंट करने के लिए। और ये पाइप को मैंने कम से कम 2.5 फुट तक उसको बीच बीच में होल कर दिया है। आप देख सकते हो, ये देखो थोड़ी थोड़ी जगह 4-4 इंच की जगह छोड़ के मैंने 2.5 फुट तक इसको होल कर दिया है, छोटे छोटे तार को गर्म करके। और आप भी ऐसे ही कर सकते हो। और पिछली वीडियो में दोस्तों मैंने बताया था वो पंखे के ऊपर बताया, तो बहुत लोग बोल रहे हैं कि पंखे के ऊपर हमारे पंखे पे जगह नहीं है, तो क्या कर सकते हैं, इसके लिए मैंने दूसरा वीडियो बता रहा हूँ। और दोस्तों मैं पानी भर लिया डब्बे में, आप देख सकते हो। और ये पानी भर के अभी मैं इसको चालू करूँगा। तो ये जहाँ जहाँ मैंने होल करिया वो बूंद वो होल में से बूंद पानी निकलेगा। और वैसे ही आपको भी कर लेना है। और इसको कम ज़्यादा कर सकते हो अपन, स्लो फास्ट, जैसा आपको पानी का ज़रूरत है उसके हिसाब से। और दोस्तों वीडियो लंबा बन जाएगा, इसके लिए थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ। और ये सब आसान है, कोई ज़्यादा मगजमारी वाला काम नहीं है। और ऐसा एक पंखे के नीचे पाइप डाल देना है। ये जो ऊपर देख रहे हो आप, वो वीडियो मैंने पहले ही बता चुका है, और नहीं तो आप देख सकते हो। और अभी मैं इसको पाइप के ऊपर डाल देता हूँ। मेरे पास ये पॉलिस्टर का कपड़ा है, आप सूती का कपड़ा ले लें ताकि वो पॉलिस्टर का कपड़े को पहली बार में इसको गीला करना पड़ता है। और सूती का कपड़ा को एक बार गीला नहीं करोगे तो वो बूंद बूंद से पूरा गीला हो जाएगा। तो दोस्तों मेरे हिसाब से सूती का कपड़ा ले लेना है आपको। और ऐसे पंखे से कम 2 इंच नीचे बांध देना है, पंखा टच नहीं हुए ध्यान रखें, पंखा बंद करके फिर करें। और जैसे मैं तार से पतला बांध रहा हूँ इसको, पतले तार से उसको सूती का कपड़े पॉलिस्टर का मेरे पास, आप सूती का कपड़ा लेके उसके ऊपर पाइप बांध सकते हो, नहीं तो इसके अंदर भी बांध सकते हो। मैंने डबल करके रखा है कपड़ा। और अब मैं इसको पानी चालू कर दिया है। और पंखे के नीचे आप देख सकते हो ये कैसे कपड़ा हिल रहा है। और अभी ये गीला होएगा, जैसे गीला होएगा वैसे ठंडी ठंडी हवा देगा। और अभी मैं इसको थोड़ा पानी फास्ट कर देता हूँ ताकि ये कपड़ा जल्दी गीला हो जाए। और जैसे कपड़ा गीला होएगा दोस्तों, और इसको आप उल्टा भी करके, मतलब अगर बीच में पाइप रखना चाहते हो तो बीच में भी रख सकते हो आप, और ऊपर भी रख सकते हो। बीच में रखोगे तो और बेहतर रहेगा ताकि पाइप बीच में रहे और दोनों तरफ कपड़ा आ जाए। और मेरे पास कपड़ा पतला था, इसके लिए मैंने डबल ले लिया है। आप सिंगल कपड़ा ले सकते हो, सूती का रहे तो सिंगल लेना, ये पॉलिस्टर का इसलिए मैंने डबल ले लिया है। और अब मैं आप देख सकते हो कि ये कपड़ा हिल रहा है। और अब नीचे का भाग दिखाई दे रहा है आपको, ये इधर धीरे धीरे आपको पानी के छींटे गिरते दिखाई देंगे, नहीं तो भी मैं जूम करके दिखा देता हूँ आपको। और क्योंकि अगर मैंने फास्ट रखा है इसके लिए पानी के छींटे नीचे गिर रहे हैं। और उसको कम कर सकते हो आप, ज़्यादा कर सकते हो, एडजस्टेबल इसीलिए पाइप लगा रखा है। और आपको मैंने अभी थोड़ा इसको हल्का सा बढ़ा देता हूँ ताकि छींटे आपको दिखाई देगा, कैसे छींटे छोटे हल्के फुल्के ये झटके से गिर रहे हैं ताकि मालूम नहीं पड़ेगा अपने को, हल्के फुल्के छींटे गिरेंगे अपने ऊपर। क्योंकि ज़्यादा करके दोपहर के टाइम में बहुत गर्मी होती है दोस्तों, इसके लिए मैंने ये टेक्निक बनाई है। और एकदम हर कोई बना सकता है, आसान है। और डब्बा को ऊपर किधर भी बांध सकते हो आप, ज़रूरी नहीं ऊपर कोई रखने की जगह है, नहीं तो ऊपर बांध सकते हो किधर डब्बे को, चैनल को। और नीचे हल्के छींटे आएंगे, आप देख सकते हो स्क्रीन बड़ा करके, नहीं तो फिर इसमें हल्के फुल्के आपको छींटे दिखाई देते होंगे। और ऐसे ही ठंडी हवा खा सकते हो दोस्तों गर्मी में। कैसा लगा हमारा वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट में। थैंक यू, धन्यवाद।